बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। ये मेरे पास HP का मदरबोर्ड है जिसका मॉडल है HP 9470 और इसका मैं आपको पार्ट नंबर दिखा देता हूँ। इसका पार्ट नंबर आप देख लें। तो ये इसका पार्ट नंबर, अब इसमें प्रॉब्लम ये है कि ये नो पावर में है और ये किसी टेक्नीशियन से हमारे पास चेक होके आया है। तो अभी हम इसे स्टेप बाय स्टेप देखेंगे कि इसकी प्रॉब्लम को हम किस तरह से डायग्नोज करते हैं और किस तरह से फिक्स करते हैं, और मुझे आइडिया नहीं है कि इसमें प्रॉब्लम क्या है। तो आप डीसी पावर सप्लाई की तरफ देखें, जैसे ही मैं इसका अडाप्टर जो है वो प्लग करता हूँ तो आप देखें कि डीसी पावर सप्लाई में क्या आता है। 0.065 या 6 आ रहा है, 0.0065। तो ये बिल्कुल नो पावर में, इसमें किसी किस्म का जो कुछ कुछ बटन वगैरह जो है वो काम नहीं कर रहा। अभी मैं आपको दिखाता हूँ, यहाँ पे किसी की बटन प्रेस करूँगा और कोई लाइट आपको ग्लो करती हुई नज़र नहीं आएगी। मतलब ये इस वक्त लैपटॉप बिल्कुल फुली डेड कंडीशन में है। तो अभी हम इसे स्टेप बाय स्टेप चेक करेंगे कि इसमें प्रॉब्लम क्या है और कैसे इसे फिक्स करते हैं। सबसे पहले तो मैं इसका वीन सेक्शन चेक करता हूँ, और वीन सेक्शन जो है वो मैंने आपको काफ़ी मरतबा बताया हुआ है कि इसे कैसे चेक करते हैं। तो आज जनरली इसे चेक करेंगे, उसके बाद इसकी प्रॉब्लम डायग्नोज करेंगे। तो अभी यहाँ से देखें, कॉइल ये इसका डीसी जैक का है और यहाँ से वोल्टेज ये L6015 पे आएंगे और इसे क्रॉस करेंगे और ये मोसफिट पे आ जाएंगे Q6010, और इसे क्रॉस करेंगे और ये आ जाएंगे Q6011। तो उसके बाद ये CLR से होते हुए पूरे बोर्ड में डिवाइड हो जाएंगे, और सम टाइम जो वोल्टेज हैं फर्स्ट मोसफिट से भी बोर्ड में डिवाइड होना स्टार्ट हो जाते हैं। तो अभी हम इसे चेक करते हैं डीसी इनके वोल्टेज डीसी जैक से। 19 वोल्ट, और यहाँ पे भी ओके हैं, ठीक है। और उसके बाद हम इसका जो फर्स्ट मोसफिट है उस पर चेक करते हैं इनपुट में, और यहाँ से आउटपुट में ओके है, और फिर इसका इनपुट और फिर इसका आउटपुट। तो हमारा जो वीन सेक्शन है वो जनरली हमने चेक किया, वो बिल्कुल ओके है। तो इसके बाद हम जो चीज़ चेक करेंगे वो है 5 वोल्ट और 3 वोल्ट की। तो इससे पहले मैं एक मरतबा बैटरी के कनेक्टर पे चेक कर लेता हूँ पावर, क्योंकि उससे भी बहुत कुछ हमें आइडिया हो जाता है कि यहाँ पे क्लॉक डाटा के वोल्टेज बन रहे हैं या नहीं। 3.3 वोल्ट, 3.3, और यहाँ पे आप देख सकते हैं कि 19 वोल्ट 19 वोल्ट आ रहे हैं, और यहाँ पे भी 19 वोल्ट आ रहे हैं। तो मतलब कुछ ना कुछ प्रॉब्लम है यहाँ पे। 19 वोल्ट जो हैं वो नहीं आने चाहिए थे, पॉजिटिव की लाइन पे बिल्कुल भी नहीं आने चाहिए थे। एक तो वो चेक करेंगे, और सेकंड मैं इसकी अभी 5 वोल्ट और 3 वोल्ट की सप्लाई चेक करता हूँ, इसके अलावा की और प्रॉब्लम है मदरबोर्ड में या नहीं। तो ये इसकी 5 वोल्ट और 3 वोल्ट की सप्लाई है। इसमें जो मोसफिट का इस्तेमाल किया गया है दोनों ही वो ड्यूल चैनल है। अभी आप देखें इस मोसफिट का Q61 150 है। अब मुझे कैसे पता चला है कि ये ड्यूल चैनल है? आप देखें 1 2 और 3 ये तीनों लेग्स जो हैं वो इकट्ठी हैं और ये एक सेपरेट है। इस तरह 1 2 3 फिजिकली ये भी इकट्ठी हैं और यहाँ पे एक सेपरेट है। तो इससे मुझे डाउट आया कि ये ड्यूल चैनल मोसफिट है। और यहाँ पे भी देखें 1 2 3, आपको मालूम है 1 2 और 3 यहाँ से 1 स्टार्ट होती है। 1 2 और 3 ये हमारा सोर्स होता है, 4 नंबर गेट होता है। जबकि यहाँ पे उसने क्या किया कि 1 नंबर पिन को सेपरेट कर दिया, 2 3 और 4 को इकट्ठा कर दिया, और फिर यहाँ पे 5 6 और 7 को इकट्ठा कर दिया और 8 को फिर सेपरेट छोड़ दिया। तो मतलब ये ड्यूल चैनल मोसफिट लगे हुए हैं। नॉर्मली हम देखते हैं PWM सेक्शन में हमें सिंगल चैनल के मोसफिट नज़र आते हैं, यहाँ पे ड्यूल चैनल के। तो यहाँ पे हम 5 वोल्ट और 3 वोल्ट की सप्लाई चेक करते हैं, ये बन रही है या नहीं। नहीं, अभी मैं एक मरतबा साथ में बटन प्रेस करता हूँ और फिर देखता हूँ कि ये सप्लाई बनती है या नहीं। आपको पता है कि सम कुछ मदरबोर्ड ऐसे होते हैं जहाँ पे सप्लाई बटन प्रेस करने के बाद बनती है। तो मैंने अभी बटन प्रेस किया, नहीं बनी, नहीं बनी। और यहाँ पे देखें किसी किस्म की मतलब मल्टीमीटर पे आपको वेरी करता भी नज़र नहीं आएगा कि शायद सप्लाई की कोशिश कर रहे हैं, यहाँ पे कुछ भी नहीं। तो इस तरह की सिचुएशन में जो हमारा सबसे पहला स्टेप होता है कि आपने क्या चीज़ इसमें देखनी है। आप पूरे मदरबोर्ड की जो एल हैं, यहाँ पे जो लगी हुई कॉइल्स लगी हुई हैं, इन्हें आपने स्टेप बाय स्टेप चेक करना है कि कहीं किसी कॉइल में कोई शॉर्टेज तो नहीं है। मैं जूम थोड़ा सा इसका कम कर लेता हूँ ताकि हमें ज़्यादा से ज़्यादा स्क्रीन नज़र आए।
तो सबसे पहले मैं इसको चेक करता हूँ। मैं एक मतलब इसका बीप साउंड ले लेता हूँ, बीप आ रही है, इस कॉल को चेक करते हैं। इन्फिडेंस है, मतलब शॉर्ट नहीं है। और उसके बाद इससे बीप आ रही है लेकिन इसकी वैल्यू है, तो इसका मतलब है कि ये ठीक है, वैल्यू अप डाउन हो रही है। तो उसके बाद मैं इसे चेक करता हूँ, ये भी ठीक है, 6 ओम की दिखा रहा है। तो इसके बाद मेरे पास यहाँ पे ये सप्लाई आ जाती है, 1 पॉइंट समथिंग दिखा रहा है, वैल्यू बढ़ भी रही है। और इसके बाद हम चेक करते हैं, एक मेरा ख्याल है ये, हाँ नहीं, ये कैपेसिटर है। और ये हमारे 5 वोल्ट और 3 वोल्ट की आ गई हैं। ये शॉर्ट दिखा रहा है, ये ठीक है। तो मैं मदरबोर्ड की बैक साइड पे देखता हूँ। एक तो हमें ये पता चल गया ये जो है ये शॉर्ट है। और मदरबोर्ड की बैक साइड पे सिर्फ एक ही मुझे मिली है, और इसे हम चेक करते हैं, ये ठीक है। तो अगर हम सबसे पहले शॉर्टेज की बात करें कि इसमें शॉर्ट है क्या, तो इसमें शॉर्टेज किस तरह से निकालते हैं। सबसे पहले तो ये कंफर्म कर लें कि ये 5 वोल्ट और 3 वोल्ट में से 5 वोल्ट की है या 3 वोल्ट की है। तो ये हमारी जो कॉइल है ये 5 वोल्ट की है। अगर 3 वोल्ट की होती तो उसमें मोस्टली चांसेस ये होने थे कि आपका जो सीपीयू है, जो ऑन बोर्ड सीपीयू, ये डेड है। लेकिन अब चूंकि ये 5 वोल्ट की लाइन शार्ट है, तो इसमें पॉसिबल है कि मदरबोर्ड की थोड़ी सी बचत हो गई है। तो अब हम ये देखते हैं कि कैसे हम इसकी शॉर्टेज को निकालेंगे। तो उसके लिए सिंपली तरीकाकार ये है कि तो अभी मैं आपको इसकी वैल्यू दिखाता हूँ। शॉर्टेज रिमूव करने के बाद इसकी वैल्यू क्या है, उसके बाद हम पावर लगा के देखेंगे मदरबोर्ड ऑन होता है या नहीं। आप देख सकते हैं कि इसकी जो वैल्यू है एकदम से बढ़ गई है। ये तकरीबन 300 हम दिखा रहा है, जो कि बिल्कुल ठीक है। तो अभी मैं यहाँ पे इसमें डीसी जैक को दोबारा से प्लग करता हूँ और फिर देखते हैं कि हमारा जो मदरबोर्ड है वो ऑन होता है या नहीं, उसमें कुछ पावर आती है, पहले से कंडीशन बेहतर दिखाता है या नहीं। मदरबोर्ड ऑन हो गया, आप डीसी पावर सप्लाई पे देख सकते हैं। और मैंने अभी इसमें से निकाल लिया है अडाप्टर को, और यहाँ पे पावर बटन की तरफ देखिए। मैं ज़रा लाइट ऑफ कर दूँ ताकि आपको ठीक से दिखाई दे। देखें, मदरबोर्ड जो है वो ऑन हो गया, ठीक है। तो इस तरह से आप ये मदरबोर्ड जो है वो रिपेयर कर सकते हैं बिल्कुल सेफली। मैं अभी आपको दिखाता हूँ ये मदरबोर्ड। अभी मैंने आपको जो केस स्टडी बताया ये आपके लिए बहुत सिंपल या नॉर्मल ही होगा, लेकिन जिनको नहीं पता उनके लिए एक हवा होगा कि यहाँ पे इन्होंने किया क्या है। तो जाहिर है जिस टेक्नीशियन से ये रिजेक्ट होके आया है, उसे भी मार्केट में काम करते हुए तकरीबन तकरीबन मेरा ख्याल है कुछ 7-8 साल हो गए हैं। तो ये प्रॉब्लम उससे रिमूव नहीं हुई। तो अगर आप भी इस तरह की मज़ीद ट्रेनिंग लेना चाहते हैं, केस स्टडी लेना चाहते हैं, और हमारा जो है कोर्स है वो देखें, अगर जो मैं आपको पढ़ाता हूँ ना वो बिल्कुल मैंने एज इट जो आपको अभी प्रैक्टिकल में दिखाया है, मैं पढ़ाता भी आपको बिल्कुल ऐसे ही हूँ। तो इस तरह से आप प्रॉब्लम को डायग्नोज करेंगे। लेकिन आप अगर आप पढ़ेंगे नहीं ना, अगर आप वो कोई कोर्स करेंगे नहीं, या अपने लर्निंग पे कुछ इन्वेस्ट नहीं करेंगे, खुद पे कुछ इन्वेस्ट नहीं करेंगे, तो आप ये काम नहीं कर पाएंगे। अब मैंने इस मदरबोर्ड का उसी से चार्ज कर लेना है तकरीबन 1500 के अराउंड, 12 से 1500 के अराउंड। तो मेरी इस पर क्या कॉस्ट आई है, ज़ीरो कॉस्ट आई है। लेकिन अब उसको ये पता चले कि ज़ीरो कॉस्ट आई है और मैं काफ़ी देर तक खपता हूँ, मुझसे रिजेक्ट हो गया, तो ये इनसे कैसे रिपेयर हो गया। यही चीज़ें हैं जो हम आपको ट्रेनिंग में बताते हैं, जो हम आपको क्लासेस में सिखाते हैं। तो अभी उम्मीद है कि आपको इस मदरबोर्ड की समझ आ गई होगी मैंने कैसे रिपेयर किया। ये देखें, ये पहले से उन्होंने काम किया, मैंने इस पर यहाँ पे कुछ भी नहीं किया हुआ। ये पहले उन्होंने चेक किया, ये डायोड की कंडीशन देख लें, और एग्जैक्ट हमने उस प्रॉब्लम को पकड़ा है, बजाय इसके कि हम कभी किसी चीज़ को किसी भी चीज़ को पेस्ट नहीं लगाई। सिर्फ 2 चीज़ों को पेस्ट लगाई है हमने, ताकि पता चल जाए इन दोनों में से शॉर्ट है कौन सी। इसके अलावा मैंने 3 वोल्ट की सप्लाई भी चेक नहीं की, मैंने चार्जिंग आईसी भी चेक नहीं किया। क्यों? क्योंकि मुझे पता है, मैं जानता हूँ कि इसमें प्रॉब्लम कहाँ से हो सकती है। उम्मीद है कि आपको ये केस स्टडी पसंद आया होगा। अगर आप हमारा कोर्स ज्वाइन कर सकते हैं तो आप मेरे व्हाट्सअप नंबर पर रब्ता कर सकते हैं।
तो इंशाल्लाह आप सीखेंगे, आप लर्न करेंगे तो अर्न करेंगे। अस्सलाम वालेकुम, अल्लाह हाफ़िज़।